हेलो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब टू माय चैनल। सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और लाइक करें, शेयर करें। मैं आज बताऊंगा पैरोट की बात। अब पैरोट को ट्रेन कैसे कर सकते हैं। अब अगर आप बचपन से उसको पैरोट लाए तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हो। अगर आप बड़ी बर्ड लाए हो, बड़ा पैरोट लाए तो आपको प्रॉब्लम होगा। वो आपको बार बार काटने लगेगा, वो आपको काटता ही रहेगा, आपके साथ बात नहीं करेगा। आप बुलाओगे उसको ध्यान भी नहीं देगा। इसलिए मैं बताऊंगा कि आप उसको ट्रेन कैसे करें। आप किसी एक रूम में आप उसे छोड़ दिए तो आप उसके धीरे धीरे हाथ लगाने की कोशिश किए। आप अपने हाथों से खिलाने की कोशिश किए, अंदर शांति से बिठाने की कोशिश किए। उसको आप अपनी आंगली पे उसके पाँव, जो पाँव होता है उसका वहाँ पे सहलाए उसकी आंगली द्वारा। तो वहाँ पे उसको पहले आपको बाइट भरेगा। बाइट बनने का ऐसा डरने का नहीं, बाइट भरेगा तो उसको समझ आएगा कि ये सेफ जगह है, यहाँ बैठना चाहिए। तो आपको आराम से अपने उंगली पे बैठ जाएगा। और आपको धारो कि आपको बाहर निकालना है, बाहर निकाला कि आपका पैरोट बाहर नहीं निकल रहा है तो आप एक लकड़ी लीजिए। लकड़ी लेके बाद उसके अंदर मैंने कहा जैसे पैर पे सहलाई, उसको भी ऐसे ही पैर पे सहलाइए। वो उसको बाइट भरेगा, उसको बैठ जाएगा। तो आपको क्या करना है, वापस बैठा देना है, वापस बिठाना है, वापस बिठाना है। ऐसे 2-3 बार करेंगे तो समझ जाएगी ये सेफ जगह है। तो आप उसको जब बैठेगा तब आप धीरे से बाहर निकाल दिए। फिर वो बाहर निकलेगा, आपके घर में घूमेगा, देखेगा, आपके उंगली पे बैठेगा, आपके फ़ोटो पे बैठेगा, आप कहीं भी बैठ जाएगा और आपको यहाँ पे बैठेगा। ऐसे धीरे धीरे करके वो आपको पहचानेगा, उंगली पे बैठेगा। और 3-4 महीने के बाद आपका जो बड़ा तोता है या छोटा तो आप ट्रेन हो जाएगा। बड़ा की बात करें तो बड़ा ट्रेन होने में थोड़ी देर लगेगी, पर बड़ा भी ट्रेन हो जाएगा। बस आज के लिए इतना ही। मेरी वीडियो पसंद आई हो तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करना ना भूलें।